हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर से। आज हमारे पास लेनोवो आइडियापैड 320 14 IS के लैपटॉप आया है। ये आप देखोगे स्क्रीन पर, इसका डीसी जैक पूरा टूटा हुआ है, पूरा ही फिजिकली ख़राब हो रखा है। तो इसमें हमारा चार्जर ही नहीं घुसता है, बाहर निकल जाता है और हमारी मशीन बैटरी पे ऑन होती है, चार्जर पे मशीन ऑन नहीं होती है। तो आज हम इसके डीसी जैक को चेंज करेंगे, आपको दिखाएंगे कि इसका डीसी जैक कैसे चेंज करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। इससे क्या होगा, सब्सक्राइब करने से या शेयर करने से वीडियो की आपको तो फ़ायदा होगा ही, आपके दूसरे जानने वाले को भी फ़ायदा हो सकता है। तो ये हम इसको चेंज कर रहे हैं डीसी जैक को। हम यदि बात करें कॉन्फ़िगरेशन की, लेनोवो आइडियापैड 320 14 ISK का ये i3 में मशीन है, 6th जनरेशन मशीन है, 8 GB रैम है और 1 TB इसमें हार्ड डिस्क होता है। SSD का भी इसमें ऑप्शन होता है कि हम SSD लगा सकते हैं हार्ड डिस्क के साथ। आप देखोगे हमारा डीसी जैक ओके हो गया है। अब